हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सूर्यवंशी क्रिएशन में। तो दोस्तों, आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखते रहें ताकि मैं आपको डिटेल में समझा सकूं। तो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं अस्थलिन सारप के बारे में। तो दोस्तों, अब मैं बात करता हूँ कि इस दवा का उपयोग और किन किन समस्याओं के इलाज में किया जा सकता है। तो दोस्तों, जैसे अस्थमा, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी विकार, ब्रोंकाइटिस, सांस लेने में परेशानी को दूर करने में, फेफड़ों के विकार, सूखी खांसी, चीखना। अस्थलिन सारप काम कैसे करती है? तो दोस्तों, अस्थलिन सारप फेफड़ों तक पहुंचने वाले वायु मार्गों को आराम पहुंचाता है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। अस्थलिन सारप साइड इफ़ेक्ट। तो दोस्तों, साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो अस्थलिन सारप का इस्तेमाल करने से आपको साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, लेकिन ये साइड इफ़ेक्ट आपको हमेशा महसूस नहीं होंगे। जब भी आपको महसूस होते हैं तो आप तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, अस्थलिन सारप के बारे में बात की जाए तो ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों, देखने में ये कुछ इस प्रकार की होती है। दोस्तों, 100 ml में मात्र 16 रुपये में आती है। तो दोस्तों, ये बहुत अच्छी सारप है, इसका उपयोग करना चाहिए। दोस्तों, डोज की बात की जाए तो बहुत ही सिंपल है। तो दोस्तों, सारप को आप 3 टाइम ले सकते हैं, दिन में सुबह शाम 5 ml। तो दोस्तों, अस्थलिन सारप को यूज करने से पहले डॉक्टर से परामर्श लें। दोस्तों, आपने हमारे चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। दोस्तों, मेडिसिन से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं। तो दोस्तों, मिलते हैं एक बार फिर से नेक्स्ट वीडियो में।